3 पिन वाला क्लिप आता है ओनली। और ये दूसरा सेकंड जो है इसका, ये जो बैक पे है, ये इसका मिज़ानी है। इसको रॉड को लूज़ और टाइट करने के लिए, ये तो लास्ट में आपको मैं बताऊंगा फिट करने के बाद। अभी इसके रूटर को बाहर निकालते हैं। जी, तो इसका रूटर बाहर निकाल लिए। ये इसका रूटर है, इसके धंधे जो हैं, इसके टीथ तो ठीक है। और इसमें बैरिंग आता है, इसको जो थोड़ा सा ट्विस्ट हो के बैठेगा, घूम के थोड़ा बाहर निकलता है, घूम के ये बैठेगा, ठीक है। और ये थोड़ा ग्रिपला से आप पकड़ के इसको थोड़ा ज़रब लगाए तो ये बाहर आ जाएगा। ये देखें, ये तो 100% ठीक है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये रोटर, ये इसका बैरिंग है, और बैरिंग में भी कोई साउंड नहीं है, बिल्कुल बेस वास बैरिंग है इसका। तो भाई इसकी जो फ्रंट साइड है वो खोल, इसकी मोटर चेक करते हैं। ये तो फ्रेंड इसका टॉप खोल लिए, ये देखें बड़ा इजीली ये पीछे आ जाता है। ये कस्टमर आया, उसके बाद देखते हैं इसको। जी, तो ये निकला है। इसके अंदर ये देखें, आपको क्लियर नज़र आ रहा होगा, टोटल वायर है, ठीक है। वाइंडिंग वाला सिस्टम है सारा। तो ये भी आपको स्टेप बाय स्टेप कैसे चेक करना है, तो ये भी आपको इंशाल्लाह स्टेप बाय स्टेप बताएंगे। कितने हैं इसमें डॉट, इसमें है जी, ये है 6 पिन वाला, ठीक है। ये आ गया इसका टॉप। ये भी स्टेप बाय स्टेप आपको बताएंगे कैसे चेक करना है। ये इसकी मोटर है, तो इसको खोलना पड़ेगा। तो इसको खोलने के बाद आपको ये भी दिखाते हैं। तो ये इसको खींच के निकालना पड़ेगा मोटर को। इसकी मोटर है, ये इसकी मोटर आ गई है। हम इसको भी मल्टीमीटर से आपको चेक करने का तरीका बताएंगे। इसमें 3 वायर आती हैं, तीनों का ये देखें 3 पिन वाला ग्रिप आता है इसमें। ये भी आपको मल्टीमीटर से चेक करने का तरीका बताएंगे। ठीक है, तो अभी ये इसका रह गया है अमूद। इसके अंदर एक बैरिंग आता है यहाँ पर, वो बैरिंग की आवाज़ है, साउंड है इसमें। ये कैसे खुलेगा आपको दिखाते हैं। ये इसमें लॉक है, ठीक है। इसको थोड़ा पंच करने के, पंच हुआ हुआ, इसको थोड़ा ऊपर उठाएंगे दोनों साइडों से, ठीक है। तो फिर इसको थोड़ी और छेनी की मदद से अनलॉक करके एंटी क्लॉकवाइज घुमा के इसको निकालेंगे बाहर। तो फ्रेंड्स ये खुल गया, इसको थोड़े से जो लगा खोला, ये एंटी क्लॉकवाइज खोला। नॉर्मली ये क्लॉकवाइज होते हैं। ये देखें, ये घूम रहा है ना, दिखाते हैं इधर से। ये देखिए, अभी इतना लूज हो गया, आप इसको हैंड से भी खोल सकते हैं। देख रहे हैं, ये इसमें इसका बोल्ट है, इसके पीछे बैरिंग आता है। तो ये एंटी क्लॉकवाइज खोला है, थोड़ा टाइट है अभी, क्योंकि वो उसका पंच थोड़ा चोट लगी है, उससे थोड़ी चल लगी है उसके थोड़ी। तो इसको खोलने के बाद आपको दोबारा डिटेल से दिखाते हैं।
जी तो फ्रेंड्स, इसका जो बोल्ट है ये वाला खोलिए, ये मैग्नेट सिस्टम है, इसको ये अंदर मैग्नेट है, मैग्नेट सिस्टम, क्योंकि ये मोटर का रोटर है ये वाला, ठीक है। तो साथ चिपक गया, बड़ा हैवी चिपका हुआ है। तो मुहिम इसको पूरे रॉड को हम बाहर निकाल लेंगे। ये देखिए, ये इसका बैरिंग आ गया, बैरिंग में कोई साउंड नहीं है फ़िलहाल इसमें। बैरिंग भी इसका खोल के आपको चेक करवाएंगे, इसके अंदर वो गोलियां आती हैं तो उनका मसला नहीं है। ये साउंड की प्रॉब्लम से नहीं हमारे पास आया, ये हमारे पास आया इसका स्टीयरिंग हार्ड था, ठीक है। हम इसको कोशिश करेंगे ना ही खोलें, कि हमारी जो प्रॉब्लम है इस मोटर में है। ये देखें, इसमें ये देखें, ये ब्लैक डस्ट आई हुई है, यहाँ तो ये जल गई है, ये दोबारा रिवाइंड करवानी पड़ेगी। तो मल्टीमीटर से इसको डिटेल से चेक करने का तरीका, और इसकी ये वाली भी दोनों सेम मोटर टाइप ही हैं, ठीक है। इसके अंदर ये रोटर चलता है, ठीक है। तो अभी इसका ये रॉड आ गया, ये नहीं, ये स्टीयरिंग आ गया मज़दा का, ठीक है। ये मज़दा का लोगो भी बना हुआ है ऊपर। इसमें जो टोटल इसके पार्ट्स हैं, तो इसमें ये पाइप आता है इसका, ठीक है। नंबर 1 ये पाइप आता है इसका, नंबर 1 ये पाइप आता है, सेकंड ये रॉड आता है, थर्ड ये टॉप, मिडल में मोटर आती है, और लास्ट में नंबर 5 में ये दो इसका और टॉप वाला स्टीयरिंग रोटर आता है, ठीक है। तो अभी इसको चेक करने का तरीका बताते हैं। एक मुंह ना बेच कर खड़ा पड़ा, लानिया टूर इंडस्ट्री बहुत ज़्यादा ना गड्डियां का काम आ रहा, मेंटेनेंस भी बहुत महंगी हुई। तू आई ना वापस TRC बना के दोबारा आ जी। पूरी सारी तरतीब लाई तरीके कार में रखो सामान। टाइट हो चुका है, इसको इधर से थोड़ा सा पंच कर दें। ये देखिए, ये निशान लगा हुआ है ना, अंदर होल बना हुआ है, इसको इसी थोड़ी की मदद से पेचकस रख के इधर से थोड़ा पंच कर दें बस, ठीक है।
तो सेकंड इसको ग्रीस कर दी थी सारे को। इसमें बैरिंग में भी कोई आवाज़ नहीं है। तो ये इसका मैग्नेट सिस्टम है। और सेकंड इसकी ये मोटर थी रिपेयर करवा दी है। ये रिपेयर करवा दी है मोटर इसकी, ठीक है। इसके ये 3 बोल्ट आते हैं 12 ml के। मज़ेदार स्टीयरिंग है, मज़ेदार CX9 है। कितने होती गड्डी बहुत घट है। मैं मर्सिडीज़ का होंगे BM का होंगे लग ही जाता किसी ना किसी। तो ही आ जाएगा टॉप पकड़ा और टॉप पकड़ा। और ये इसका टॉप है, ये बिल्कुल ओके। इसको हम चेक कर चुके हैं। इसको मल्टीमीटर से चेक किया है हमने। इसकी कंटिन्यूटी बोलनी चाहिए अंदर से सब वायरों की। ये सब ओके है, कोई शॉर्ट नहीं है। कि ये 2 बोल्ट आएंगे इसमें। तीन ही है मेरा ख्याल, 3 बोल्ट है इसमें भी, ठीक है। मच्छर भी सारा डीजल मारी बहुत मच्छर भज्जा ही करता यार। बहुत निकलिया बाहर याद है भज्जा ही फिरदा कहते बाहरों आ रहा है ना। कल पे आता ही मैं तो बिंदा ही नहीं अंदर बाहर बह ना तो पे।
सुजुकी वाला की कहना कल आऊँगा कहना मैं तेरा कुछ नहीं ये इधर कंप्लीट हो चुका है। आएगा दिमाग में मेरा। अभी नेक्स्ट इसका रोटर बैठाएंगे तो ट्विस्ट करके जाएगा अंदर। इसको भी थोड़ा इसको आपने ग्रीस लाजमी करनी है रॉड के अंदर। तो आपने ग्रीस लाजमी करनी है, सूखा चलेगा तो ये अगर इसमें प्ले बन जाएगी तो ये फिर भी साउंड करता रहेगा। ये बैठ गया, इसका कवर पकड़ाओ, इसका लॉक पकड़ाओ ऐसे भी तो बड़ा लॉक पकड़ाओ, छोड़ दो उठा। ये देखिए ये इसका लॉक है। मैंने पहले भी आपको बताया इसकी जो साइड है ये वाली लाइन बनी हुई है, ये ऊपर की साइड की है, ये नीचे को साइड की। मगर उल्टा बैठाएंगे जब आप स्टीयरिंग घुमाएंगे तो आपका ये लॉक निकल जाएगा। प्लास्टिक लॉक वाली। लॉक इसका बैठ गया, इसको दिखाते हैं जरा। लॉक इसके अंदर प्रॉपर बैठ गया। अब इसका ऊपर वाला कवर लगाते हैं, ये इसका कवर पड़ा हुआ है। ये जो है इसका एडजस्टमेंट, ये आपको लास्ट में डिटेल से बताएंगे। बाहर से होते ही छड़ के चला गया। अभी रखेगा मजे की गल है, स्ट्रिप भी कोई नहीं, वो मैग्नेट सिस्टम देता है। ग्रिप प्लास पहले स्टीयरिंग हमारा हार्ड था, आपको चेक करवाया था मैंने। ये रिपेयर करने के बाद आपको दिखाते हैं माशाल्लाह। सॉफ्ट तो थोड़ा हो गया ठीक है, बाकी जब ये अंदर लगेगा करंट चालू होगा तो मज़ीद सॉफ्ट होगा। ये थोड़ा वाइब्रेट कर रहा है यहाँ से, ये देखिए इसका ये जो मिजानिया वाला बोल्ट है ये लगेगा, ये आपको बताते हैं। ये जो इसका मिजानिया वाला एलुमिनियम का है ये लॉक, ठीक है, इसको ग्रीस लाजमी करनी है आपने और इसको सीधा इसके ऊपर होल्ड कर दें। पहले रिपेयर हो चुके हैं। ये जो इसका स्प्रिंग है इसके ऊपर आएगा, ये इसको अंदर टाइट करके रखेगा। इसकी मदद से आपने इसको जब इसको टाइट करेंगे, इसको एक और तरीका मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे ये ग्रिप प्लस डाल लें, वाइस ग्रिप, ठीक है। तो इसको यहाँ से टाइट करते जाए, यहाँ पर टाइट हो गया तो इसको घुमा के चेक कर लें ज़्यादा टाइट ना हो, और दूसरा इसमें लचक या वाइब्रेट ना हो, तो भी थोड़ा सा लूज है। यहाँ पर ये बिल्कुल ठीक है, सॉफ्ट हो गया, एकदम हमारा काम ओके है। इस फ्रेंड को किसी भी दोस्त को ज़रूरत हो इलेक्ट्रिक स्टीयरिंग रिपेयर करवाने की तो दानियाल भाई से रब्ता कर सकते हैं।